गाइस जैसा हम जानते हैं कि बोलेरो नियो की एक अलग ही फैन फॉलोइंग है एंड इनफैक्ट ऊपर से बोलेरो नियो प्लस आ रही है जिसमें आपको 7 सीटर तो मिलेगा ही बट आप उसके साथ 9 सीटर वेरिएंट का भी ऑप्शन मिलेगा। तो गाइस हाल ही में उसके कोई नए अपडेट्स आए हैं उसकी न्यूज से रिलेटेड। सो गाइस आज की वीडियो में हम उसी अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। सो हाय गाइस एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो ऑफ वेब टॉक मोडर्स। एंड अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन को जरूर दबाइए एंड बेल आइकन बजाइए ताकि हमारी वीडियोस की सब नोटिफिकेशंस आपको मिल जाए जैसे ही हम कोई ऐसी लेटेस्ट और हमारी वीडियो आपके लिए लेके आए। सो गाइस बोलेरो नियो प्लस पे हमने पहले से ही वीडियो बना रखी है जिसमें हमने फुल डिटेल को एक्सप्लेन कर रखा है कि क्या क्या होगा उसमें, क्या क्या फीचर्स होंगे, इंजन ऑप्शंस एंड एक्सेट्रा, प्राइसिंग से लेकर उसके कलर वेरिएंट्स तक सारे हमने डिटेल्स कवर कर रखे हैं। तो आप आई बटन पे क्लिक कर सकते हैं वो वीडियो देख सकते हैं। बट इस वीडियो में आप जानेंगे कि जो नए डिटेल्स आए हैं, जो नई न्यूज आई है इनफैक्ट बोलेरो नियो प्लस के बारे में, तो उसके बारे में बात करते हैं। सो वैसे तो बोलेरो नियो प्लस जो है वो एक एक्सटेंडेड वर्जन है बोलेरो नियो का ही। एक्सटेंडेड वर्जन का मतलब है कि इसका जो व्हील बेस है वो एक्सटेंड किया गया है ताकि जो लास्ट रो है उसमें आपको ज्यादा स्पेस मिल सके। एंड इस एक्सटेंडेड वर्जन के हमने काफी स्पाई शॉट्स देख रखे हैं जहां पे महिंद्रा इस बोलेरो नियो प्लस को टेस्ट कर रही है इंडियन रोड्स पे। तो गाइस हाल ही में एक आरटीओ के पेपर से हमें जानकारी मिली है कि बोलेरो नियो प्लस में हमें कौन कौन से वेरिएंट मिलेंगे एंड किस तरह के वेरिएंट्स मिलेंगे एंड कौन सा डीजल इंजन होगा उसमें। सो गाइस एज पर द आरटीओ डॉक्यूमेंट बोलेरो नियो प्लस में हमें 6 वेरिएंट्स मिलेंगे जो कि है P4। स्ट्रेंजली गाइस बस P सीरीज से शुरू कर रखे हैं हमें वेरिएंट्स के नाम। तो पहला वेरिएंट जो मिलेगा वो है P4 7 सीटर, फिर उसके बाद सीधा P10, फिर उसके बाद है P10R, फिर है P10 7 सीटर, फिर है P10 7 सीटर R एज वेल एज एम्बुलेंस स्पेसिफिक गाइस P4 5 सीटर मॉडल भी हमें देखने को मिलेगा इस बोलेरो नियो प्लस में। तो गाइस बोलेरो नियो प्लस को एम्बुलेंस के रूप में भी देखा जा सकता है इन द नियर फ्यूचर। जहां पे हम देखते हैं कि एम्बुलेंस में हमें मारुति सुजुकी की इको दिखती है, वहीं पे शायद अब हमें फ्यूचर में महिंद्रा की तरफ से बोलेरो नियो प्लस मिलेगा इन द एम्बुलेंस वेरिएंट्स। एंड उस एम्बुलेंस वेरिएंट जो बोलेरो नियो प्लस में आएगा जो कि है P4 5 सीटर वेरिएंट, उसमें पूरी स्पेस दी जाएगी एक फुल साइज स्ट्रेचर की गाइस। एंड महिंद्रा जैसे कि मैंने बताया था आपको कि महिंद्रा इस बोलेरो नियो प्लस को बोथ 7 सीटर एंड 9 सीटर कॉन्फ़िगरेशन में आपको ऑफर करेगी। वहीं जो एम्बुलेंस वर्जन होगा इस बोलेरो नियो प्लस का वो एक 5 सीटर वे लेआउट में आएगी विद एक्स्ट्रा स्पेस फॉर अ स्ट्रेचर गाइस। तो गाइस अगर हम बोलेरो नियो प्लस के इंजन ऑप्शन की बात करें तो उस आरटीओ के पेपर से हमें कंफर्म कर दिया गया है कि हमें बोलेरो नियो प्लस में एक 2.2 लीटर का एमहॉक डीजल इंजन मिलेगा जो कि रफली 120 bhp निकालेगा, जो कि 10 bhp लेस है गाइस थार के 2.2 एंड स्कॉर्पियो क्लासिक के 2.2 डीजल इंजन से। यहाँ में गाइस थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट हो कि अगर हमें वाली पावर फिगर्स दी जाती थार और स्कॉर्पियो क्लासिक की तो काफ़ी अच्छी बात होती है इस बोलेरो नियो प्लस में गाइस, क्योंकि एक एक्सटेंडेड वर्जन है तो उसके साथ वेट भी कैरी होता। तो अगर ये 10 bhp अगर ज़्यादा मिलते तो काफ़ी फर्क पड़ देता है उसके परफॉर्मेंस में। तो गाइस यहाँ पे मैं डिसअपॉइंटेड हूँ बट हमें 120 bhp का डीजल इंजन तो मिल ही रहा है। वहीं ऑन द अदर हैंड जो बोलेरो नियो में आता है 1.5 लीटर का डीजल इंजन जो कि प्रोड्यूस करता है 100 bhp और 260 Nm ऑफ टॉर्क, जो कि आता है 5 स्पीड मैनुअल के साथ। बट हमें बोलेरो नियो प्लस में एक अपग्रेडेशन मिल रहा है जो कि वहाँ पे हमें 2.2 लीटर का डीजल इंजन मिल रहा है विद 5 स्पीड आई गेस, और शायद हमें 6 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स भी देखने को मिल सकता है। बट वो प्रोड्यूस करता है 120 bhp के आसपास। तो गाइज ये थे इसके इंजन फिगर्स जो हमें एक आरटीओ के पेपर से कंफर्म कर दिए गए हैं। वहीं बोलेरो नियो प्लस में हमें थोड़े फीचर वाइज रिवाइज्ड फ्रंट ग्रिल मिलेगी गाइज, रियर बम्पर मिलेंगे एंड थोड़े बहुत चेंजेस मिलेंगे गाइज रिफ्लेक्टर पैनल के, जो आपको चेंजेस डिफरेंस दिखाएगी बोलेरो नियो से ताकि हम इजीली डिफरेंशिएट कर पाएंगे कौन सी बोलेरो नियो एंड बोलेरो नियो प्लस है। बट हालांकि पूरे डीएनए से अगर हम देखें तो बोलेरो नियो प्लस एक बस बोलेरो नियो ही है जो कि खिंची हुई बोलेरो नियो है जिसमें आपको बस लास्ट रो में ज़्यादा स्पेस मिलेगा। वहीं अगर हम थोड़ी इंटीरियर से बात करें बोलेरो नियो प्लस की तो पूरा डैशबोर्ड का लेआउट हमें बोलेरो नियो जैसा ही मिलेगा एंड हमें फीचर्स भी सारे बोलेरो नियो वाले ही मिलेंगे जहाँ पे हमें 7 इंच का एक टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट डिस्प्ले मिलेगा गाइज, क्रूज कंट्रोल मिलेगा, हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट मिलेगी गाइज, डुअल फ्रंट एयरबैग्स मिलेंगे गाइज, ABS EBD तो स्टैंडर्ड ही रहेगा एंड रियर पार्किंग सेंसर्स मिलेगा। वहीं बोलेरो नियो में हमें कोई एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो नहीं मिलता है, तो मैं चाहता हूँ कि इस बोलेरो नियो प्लस में कि ये तो फीचर दे देगा इस एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो जैसे सुविधा तो दे ही दे यार प्लीज़। ये काफ़ी अच्छी बात होगी अगर रियर कैमरा दे दो यार, एक काफ़ी अच्छा हो जाएगा। अगर रियर कैमरा मिल जाए तो काफ़ी अच्छी बात बन जाएगी इस बोलेरो नियो प्लस में। तो अगर हम प्राइसिंग की बात करें बोलेरो नियो प्लस की तो जो स्टार्टिंग प्राइस एक्सपेक्ट की जा रही है बोलेरो नियो प्लस की वो है अराउंड 10.5 लाख या 11 लाख से वो शुरू हो जाएगी एंड गाइज 14 लाख तक जाएगी वो, ताकि हमें उसका जो ऑन रोड प्राइस है वो 16 या 16.5 लाख तक मिल जाए।
बाकी गाइज और कोई फीचर्स तो नहीं है बोलेरो नियो प्लस में, वो बस आपको बोलेरो नियो ही मिल रखी है, बस खिंची हुई बोलेरो नियो। तो गाइज इस वीडियो में हम पूरा कंक्लूड कर दिया कि बोलेरो नियो में हमें क्या क्या चेंजेस मिलेंगे इंजन वाइज एंड कौन कौन से वेरिएंट हैं। तो गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ डू लाइक द वीडियो, शेयर करिए इस वीडियो को गाइज, कमेंट करें इस वीडियो पे गाइज एंड सब्सक्राइब करो गाइज, सब्सक्राइब करो हमारे यूट्यूब चैनल को एंड जॉइन द टीम वेब टॉक गाइज। टिल देन स्टे सेफ, ड्राइव सेफ।